दोस्तों नमस्कार। मैं आप सभी के बीच में बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर के आया हूँ। तो आप लोग तैयार रहें और वीडियो लास्ट तक देखें। सबसे पहले हम सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ कि जो 1 तारीख से लेकर करके और 11 मार्च तक जो लास्टली एग्जाम हुआ था उसका आंसर की आज जारी कर दिया गया। अभी 20 मिनट पहले जारी किया गया है। तो जिनका जिनका भी अभी तक प्रॉब्लम चल रहा था, जो इस चैनल के माध्यम से जानकारी ले रहे थे कि अभी तक उनका आंसर की डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो वो लोग अब टेंशन फ्री हो जाएं। आपका आंसर की जारी कर दिया गया है। आपके मेल पे भी आ गया होगा, आपके एसएमएस मैसेज में भी आ गया होगा। आप वेबसाइट पे जाकर के सरकारी रिजल्ट या फिर आप सीआरपीएफ के वेबसाइट पे जाकर के आप चेक कर सकते हैं। आपका आंसर की आ गया है। बाकी मैं आप लोगों के बीच में जानकारी देना जा रहा हूँ कि बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ और आईटीबीपी ये भी एग्ज़ाम, मतलब ये सभी हेड कांस्टेबल का एग्ज़ाम अभी बाकी है और टाइपिंग टेस्ट बाकी है। हेड कांस्टेबल में सबसे बड़ी चीज़ क्या है, आपका एग्ज़ाम तो है ही, एग्ज़ाम के अलावा जो आपका 90% जो चांसेज होती है वो आपका टाइपिंग पे होती है। टाइपिंग आपका अगर कंप्लीट है तो आपका चांसेस है कि आपका मतलब सिलेक्शन पक्का है। तो हम आज आप लोगों के बीच में बीएसएफ और सीआईएसएफ और एसएसबी भी बहुत पीछे 115 पोस्ट पे जो आया था वो उसका भी मैं आप लोगों के बीच में जानकारी देने जा रहा हूँ कि उसका एग्ज़ाम कब तक होने वाला है और किस तरीके से टाइपिंग करें ताकि हम क्वालिफाइड हो जाएं। क्योंकि मैं ऑलरेडी एक बार डिस्क्वालीफाई सीआरपीएफ में हुआ हूँ, तो हमें पता है किस तरीके से उस जगह पे किया गया था और किस तरीके से वहाँ पे आप जाइएगा, किस तरीके से आपको उस जगह पे बैठना होगा। आपको सॉफ्टवेयर पे ही वर्ड रहेगा या फिर हार्ड पेपर पे रहेगा, तो सारा चीज़ का मैं जानकारी देने जा रहा हूँ। तो आप लोग ध्यान से आप सुने, जानकारी लें और टेक्निक भी मैं अभी बताऊंगा कि किस तरीके से आप टाइपिंग वहाँ पे जाकर के कीजिएगा। अभी विजुअली भी मैं बताऊंगा, कीबोर्ड के सहारे, कीबोर्ड के दिखा करके मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपका उंगली है जो उस जगह पे रहेगा ताकि आपका बेहतर टाइपिंग हो सके। तो हम सीआरपीएफ में हेड कांस्टेबल का जो एक टाइपिंग टेस्ट है वो 17 अप्रैल से शुरू होने वाला है। तो आप लोग जो भी भाई लोगों का सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल में लगभग 45 नंबर अगर है, आ रहा है, काट छाट करके नेगेटिव मार्किंग कर करके अगर 45 मार्क्स आ रहा है, चाहे आप कोई भी कैटेगरी हो, आप सेफ हो। आप सेफ हो। 45 प्लस है तो आप सेफ हो। 45 से लेकर के 60 के बीच में ही, मतलब एवरेज से अबव रहेगा। हल्का मतलब 1 से 2% लोग होगा जो 60 से ऊपर जाएगा, क्योंकि जिस अनुसार एग्ज़ाम दिया गया था उस अनुसार क्वेश्चन था। क्वेश्चन का लेवल मतलब देखा जाए तो बहुत ही मतलब हाई लेवल का था, डिफ़िकल्ट था। मैथ का क्वेश्चंस, जीएस का भी कुछ था डिफ़िकल्ट। तो उस अनुसार आपको 45 से प्लस कट ऑफ नहीं जाएगा। 45 मतलब आपका है तो फिर आप टेंशन फ्री रहिए। 60 से प्लस ज़्यादा नहीं जाने वाला है, 50 यहाँ तक रहेगा। चलिए अब हम बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट को लेकर के। तो टाइपिंग टेस्ट अगर आप शुरू नहीं किए हैं सीआरपीएफ के लिए तो आप भूल जाइए कि हमें टाइपिंग टेस्ट शुरू करना है, उसके लिए भूल जाइए। अब और भी वैकेंसी है, बीएसएफ हो गया, सीआईएसएफ हो गया, आईटीबीपी हो गया, एसएसबी हो गया। एसएसबी का एग्ज़ाम जो है, एग्ज़ाम नहीं, उसमें सबसे पहले होगा दौड़, पीएसटी होगा। उसमें आपका दौड़ होगा 6.5 मिनट में, आपको 1600 मीटर दौड़ना होगा। वो करीबन आपको इस महीना नहीं, करीबन आपको मई या जून में वो कंप्लीट कराएगा। ठीक है, क्योंकि जैसे आर्मी या फिर कोई चीज़ का दौड़ होता है तो गर्मी में नहीं होता है, लेकिन इसमें ज़्यादा वो हार्ड दौड़ नहीं, इसलिए मई या जून में आपको ले लिया जाएगा। या फिर और भी डेट बढ़ सकता है, क्योंकि इसका अभी ज़्यादा नोटिफिकेशन या फिर अभी ज़्यादा इसके बारे में जानकारी नहीं मिल पाई है। ठीक है, तो जो अभी वैकेंसी प्रेजेंट टाइम में उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो सीआरपीएफ का जो टाइपिंग है, टाइपिंग अगर आप नहीं शुरू किए तो इस वैकेंसी को भूल जाइए। बाकी बीएसएफ सीआईएसएफ है, उसके लिए आप प्रिपेयर रहिए। तो आप नहीं शुरू किए तो शुरू कीजिए। तो आप जहाँ पर भी शुरू कीजिए
तो आप टाइपराइटर मशीन अगर उस जगह पे है तो वहां से स्टार्ट कीजिए। टाइपराइटर मशीन से आपका जो ये उंगली है ना, ये पूरा का पूरा खुल जाएगा, आपको टेंशन फ्री। क्योंकि हम भी किए हुए हैं, तो टाइपराइटर मशीन की करीबन 3 से 4 महीने टाइपराइटर मशीन किए थे, ठीक है। टाइपराइटर मशीन से आपका फायदा बेनिफिट ये है कि आप हार्ड पे जब करते हैं तो सॉफ्ट पे, उस हार्ड के बाद सॉफ्ट पे आते हैं तो 2-4 दिन सॉफ्ट पे थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी, लेकिन जब बैठ जाएगी ना हार्ड से सॉफ्ट में, तो फिर आपका स्पीड ऐसे ही है और आप एकदम, आपका हाथ फ्री हो जाएगा। जैसे मेरे पास ये कीबोर्ड है, मैं ये कीबोर्ड जिस तरीके से ऐसे रखा हुआ है, ठीक है, तो आपका हाथ देखिए, हमारा हाथ रखने का तरीका देखिए, ये ऐसे अगर आपका हाथ है, देख लीजिए मेरा कोनों नीचे जा रहा है, अगर ऐसे अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप बिल्कुल गलत तरीके से कर रहे हैं। आपका जब भी शुरुआत कर रहे हैं तो आप ऐसे कीजिए, इस तरीके से, मतलब ये आपका ये जो कलाई है, बाजू वाला कलाई है, ये वाला ऊठा होना चाहिए, ठीक है, दोनों साइड का, ताकि आपका जो उंगली है पूरा फ्री रहे। और अगर आप ऐसे करते हैं तो आपका फ्री नहीं रह पाएगा। इसमें आप कितनों भी स्पीड कीजिएगा आपको दिक्कत होगा, स्पीड बनने में दिक्कत होगा, प्रैक्टिस करने में दिक्कत होगा। जब भी कीजिए तब आप इस तरीके से कीजिए, ठीक है, इस तरीके से होगा तो आपका हाथ आने वाला टाइम में जब स्पीड आपका होगा तब पूरा हाथ फ्री हो जाएगा। आप किसी जगह पे भी मारिएगा फिर यहाँ पे आ जाएगा, किसी को मारिएगा यहाँ पे आएगा, ठीक है, इस तरीके से होगा। अब हम आपको बताते हैं कि आखिर 35, 40, 45 स्पीड रहते भर में भी लोग टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। इसका रीजन क्या है? बहुत सारे लोगों का रीजन ये क्वेश्चन रहता है कि 40 मेरा स्पीड है, मैं तो ये कर लूँगा वो कर लूँगा। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपका 50 क्यों ना स्पीड हो, अगर आपका टेक्निक नहीं रहा तो आप टाइपिंग टेस्ट में फेल हो जाइएगा। कंफर्म मैं बताता हूँ, फेल हो जाइएगा। टेक्निक होना चाहिए। टेक्निक क्या होना चाहिए? आप उस टेक्निक को जानते हैं, लेकिन आपको हम बता देते हैं किस तरीके से करना चाहिए। सबसे पहले कि आप कभी भी टाइपिंग करने गए हैं, टाइपिंग कीबोर्ड पे आप बैठे हैं, तो आप सोच करके अगर आप बैठते हैं कि हमें आज 45 स्पीड मारना है, बिकॉज आप 45 स्पीड मारते भी होंगे, लेकिन देखते होंगे गलत कितना होता होगा, बहुत ज़्यादा गलत होता होगा। और CRPF, BSF ये सब में क्या है, आपका 5% छूट है, यानी 18 गलती से ज़्यादा मारना नहीं है। 18 से एक भी ज़्यादा हुआ आप फेल होंगे, नेगेटिव, नो नेगेटिव है। 18 गलती से एक भी गलत ज़्यादा हुआ आप फेल हो गए, ठीक है। ये बातें रही। तो आखिर करना कैसे है? तो करने का तरीका ये है कि अब आप जब भी देखिए, आप कभी आजमाए होंगे कि आप गए डायरेक्टली टाइपिंग मारने के लिए, कुछ नहीं सोचे, डायरेक्ट बैठे मारने के लिए, आपका ठीक ठाक स्पीड है 35-40, ठीक है, आप बैठे बिना सोचे टाइपिंग शुरू कर दिए, 10 मिनट का टाइम भी लगा दिए, सो बिना सोचे कुछ कि हमको टाइपिंग मारना ही, मतलब स्पीड करना ही नहीं है। देखिएगा उस समय आपका एक्यूरेसी भी बढ़िया जाएगा और स्पीड भी बढ़िया जाएगा। लेकिन आप जब आप सोच करके बैठते हैं कि हमको टाइपिंग मारना है, तब आपका एक्यूरेसी भी गिरेगा, स्पीड हो सकता है रहेगा, लेकिन एक्यूरेसी पूरा गिर जाएगा। इसका वजह यही है। वजह है कि आप टाइपिंग को माइंड में ना लेकर के टाइपिंग को खेल खेल में करें। माइंड में जोर ना दें, सीधा सीधी बात, माइंड पे आप जोर दे करके टाइपिंग कर ही नहीं सकते हैं। क्वालिफाइड नहीं हो, आपका स्पीड 50 क्यों ना हो, आप बका जाइएगा, आप चेक कर लीजिएगा अपने आप से। टाइपिंग कभी भी होगा तो खेल खेल में होगा। आप खेल खेल में टाइपिंग निकाल सकते हैं। एकदम माथा, मतलब दिमाग में कोई चीज़ डालना ही नहीं है कि हमको टाइपिंग टेस्ट कर देना है, टाइपिंग टेस्ट में क्वालिफाई होना है। बस आप आराम से बैठिए, बैठ करके बस अकबकाना भी नहीं कि हमको टाइपिंग मारना है, देखिए गलती होगा अकबकाने से। बस देखना है, आपको लगना चाहिए कि नहीं हमको नॉर्मल ही मारना है, एकदम नॉर्मल जैसा ही करना है। नॉर्मल जैसा कीजिएगा, आपका टाइपिंग टेस्ट कंफर्म कंप्लीट होगा, आप क्वालिफाई कर जाइएगा। जहाँ आप सोचिएगा हमको स्पीड मारना है, पूरा स्पीड मारना है, आपका दिक्कत होगा, निश्चित रूप से दिक्कत होगा। आपका एक्यूरेसी में दिक्कत होगा, आप स्पीड 50 मारिएगा, एक्यूरेसी में दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। तो हम आप लोगों को जो ये टेक्निक है मैं बता दिया हूँ कि आप खेल खेल में ही टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई कर सकते हैं, माइंड पे जोर दे करके नहीं कर सकते हैं। आप कभी ये सब छोड़ दीजिए, आप कभी ईयरफोन लगा करके टाइपिंग मारिए, आपका माइंड एकदम गाना पर रहेगा, आप खाली देखते जाइए, मारते जाइए, देखिएगा उस समय स्पीड एक्यूरेसी एकदम मस्त रहेगा। इस चीज को आप कभी आजमा के देखिएगा, ठीक है। रही बात SSB को लेकर के, तो उसका भी एग्जाम होगा, PhD होगा, एग्जाम होगा। बाकी बात रही हेड कांस्टेबल से रिलेटेड जो भी जानकारी
तो आपको सीआरपीएफ का 17 अप्रैल से शुरू होने वाला है। बाकी आंसर की सभी का जारी कर दिया गया है, आप चेक कर लीजिए। चेक कर करके और आप अपना मार्क्स देखिए। उसके बाद अपने 45 प्लस अगर क्वेश्चन आपका काट छाट के सही है तो आप क्लियर है कि आप टाइपिंग में बैठिएगा, ठीक है। बाकी बात हम तो ज़्यादा इस चैनल पे बताएं भी नहीं है, लेकिन आप लोग हमें सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को आगे बढ़ाएं। और भी जानकारी के लिए डिफेंस से रिलेटेड जो भी जानकारी है, मैं सभी डिफेंस से रिलेटेड जानकारी आप लोगों को दूंगा। बाकी बात मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।